what are the two important properties of friction? Jatin, can you answer me? Friction opposes motion. बिल्कुल ठीक. It produces heat. Very good. Friction opposes motion and friction produces heat. Very good. Very good. Shabash. Next, how does frictional force vary with the change in the roughness of the surface? How does frictional force vary with the change in roughness of the surface? कैसे फ्रिक्शनल फोर्स चेंज होती है? एनीवन कैन आंसर? ऑल राइट जतिन, ओके अगेन, वेरी गुड. नहीं, देयर आर मेनी मोर. जतिन, यू कैन वेट बेटा, वी कैन आस्क समवन एल्स. जसमिलन इज देयर? यस मैम. हां जी मैम, बिकॉज द रफ सरफेस हैव मोर इंटरलॉकिंग विद द बॉडी विच इंक्रीजेस द फ्रिक्शन बिटवीन देम. अच्छा जी, एक तो आपने ये बता दिया, मतलब अगर सरफेस रफ है, इसको कंप्लीट कैसे करेंगे? इफ द सरफेस इज रफ, हाँ मैम, इफ द सरफेस इज मोर रफ, देयर विल बी मोर फ्रिक्शनल फोर्स. हाँ, फ्रिक्शनल फोर्स इज हायर इन केस द सरफेस इज रफ ड्यू टू मोर इंटरलॉकिंग. ठीक है. एंड दूसरा भी आपको बताना पड़ेगा, इफ द सरफेस रफनेस इज लेस, देयर विल बी लेस इंटरलॉकिंग एंड हेंस देयर विल बी लेस. ऑलराइट, ओके मैम. ओके, वेरी गुड. कैन एनीवन टेल द एडवांटेजेस ऑफ फ्रिक्शन? व्हाट आर द डिफरेंट एडवांटेजेस ऑफ फ्रिक्शन? हर्षवीर, Friction is used for walking as due to the interlocking of our soles of the shoes and the surface. Okay. Friction is also used for light fire, and okay. It is also used for writing due to the without interlocking. Friction, will not be able to write, will not be able to hold things. Will not be able to walk, will not be able to hold or grasp objects. So, ye sari jo hai, we can include it in 2-3 points. All right? Okay. Why are boats and aeroplanes have streamlined shape? सुखनूर बेटा? यस मैम. हाँ जी. द स्ट्रीमलाइन शेप्स हेल्प्स देम टू कट द एयर एंड वाटर इजीली एंड हेंस द स्पीड इज मोर एंड दे कैन मूव इजीली इन द फ्लूइड्स. शाबाश बेटा, शाबाश. ओके, लेट अस आस्क सम क्वेश्चन फ्रॉम फोर्स एंड प्रेशर नाउ. Next, we'll start. Women are advised not to wear high-heeled shoes. Matlab, it is better while playing or while where we have to stand for a longer time. High-heeled shoes are not very comfortable. But flat shoes or sport shoes are more comfortable. Theek hai? So, you can... Tell me why. Why is it so? Anji beta, can you tell? Anyone? Very good, Jatin. Can you unmute and tell beta?
problems. Court shoes have more surface area, so they are comfortable to wear during playing. जब भी आप प्रेशर वाले आंसर करेंगे ना क्वेश्चंस बेटा, आपने हमेशा जब भी आपने प्रेशर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन का आंसर करना है, कोई भी रीजनिंग क्वेश्चन, सबसे पहले आप लोगों को यू हैव टू राइट डाउन द फॉर्मूला. ऑलवेज रिमेम्बर, इस फॉर्मूले के हाफ मार्क्स होते हैं, ठीक है? सो यू हैव टू राइट डाउन प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स अपॉन एरिया. Pressure is equal to force upon area. फिर आप इसको justify करेंगे. पहले आप reasoning लिखेंगे, उसके बाद आप इसको justify करेंगे. Now you can justify, Jatin. हाँ जी बोलिए बेटा Jatin. Sport shoes have more surface area, so it feels comfortable to wear during playing. बिल्कुल, हाई हील जो शूज होते हैं, उनका जो सरफेस एरिया है दैट इज लेस. अगर एरिया लेस होगा तो प्रेशर मोर होगा, ठीक है? सो उसका जो इम्पैक्ट होगा प्रेशर का, दैट विल बी ग्रेटर एंड इट विल बी अनकंफर्टेबल. वेयर स्पोर्ट शूज जो होते हैं, ठीक है, स्पोर्ट शूज जो होते हैं उनका एरिया, सर्फेस एरिया इज ग्रेटर. So area and pressure are inversely proportional. They are opposite to each other, na? Inversely proportional. So area is more, less the pressure. Area is less, more the pressure. That is why it is advised. So जब भी आप pressure वाले questions apply करेंगे, आप answer करेंगे, आप formula जरूर लिखेंगे, तभी आप उसको justify कर सकते हैं. Next, how are we able to drink juice using a straw? How are we able to drink juice using a straw? What is the driving force behind it? Anyone? Koi nahi attempt karna chahta? Yahan par, let me show you with the help of a diagram. How are we able to? This is the container जिसमें आपने juice लिया है. आपने यहाँ पर डाल दिया स्ट्रॉ, ठीक है? आपने डाल दिया यहाँ पर स्ट्रॉ. अब आप जब यहाँ पर एक बार आप यहाँ से जब आप स्ट्रॉ से पीते हैं तो आप क्या करते हैं, सक करते हैं अंदर की तरफ. तो आपने यहाँ से सक किया तो ये जो एयर इसके अंदर, स्ट्रॉ के अंदर जो एयर थी वो सारी रिमूव हो गई. और जैसे ही वो रिमूव होगी तो यहाँ पर वॉटर सरफेस जो है, दिस वॉटर सर्फेस, इसके ऊपर एटमोस्फेरिक प्रेशर वर्क कर रहा है ऑल द टाइम. एटमोस्फेरिक प्रेशर इज वर्किंग ऑन द सर्फेस ऑफ द वॉटर ऑल द टाइम. तो जैसे ही आपने इसके ऊपर, अब ये क्या करता है, एटमोस्फेरिक प्रेशर इज एक्टिंग डाउनवर्ड्स. तो जब वो डाउनवर्ड्स एक्ट करेगा और यहाँ पर खाली स्पेस हो गई है, एयर भी रिमूव हो गई है, देयर इज एन एम्प्टी स्पेस, अ वैक्यूम क्रिएटेड. सो व्हाइल इट इज पुशिंग, एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज एक्टिंग डाउनवर्ड्स, इट विल पुश द लिक्विड इनटू द स्ट्रॉ. समझ आई बात? आप सब करेंगे तो एयर निकल गई एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण, विच इज एक्टिंग डाउनवर्ड्स, इट विल पुश द लिक्विड इनटू द स्ट्रॉ टू कवर दैट एम्प्टी स्पेस. And hence the liquid will start rising. You will keep on taking, keep on, it will rising. This is how you are able to drink the juice. All right. Next, एक और question पूछते हैं. Why do your ears pop up when you go higher up on mountains? आपकी ears जो है pop up होते हैं, वो जो आवाज एक आती है and you are not able to hear properly.